हेलो दोस्तों, वेलकम टू एक न्यू ब्लॉग के साथ। तो गाइस आज भी हम आ चुके हैं एक नई अनबॉक्सिंग ब्लॉग के साथ। तो काफ़ी बढ़िया आएगा ब्लॉग और दिखाता हूँ मैं आपको मैंने क्या चीज़ मंगवाई और काफ़ी कॉस्टली है, बहुत ज़्यादा महंगी है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कैसा क्या है और देखते हैं गाइस। A few moments later. तो फाइनली गाइस हमने बुलाया एक गेमिंग कीबोर्ड जो बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली है। इसकी प्राइस 5,500 रुपये है। अच्छा, हमको सिखा रिया है। और गाइस आ चुका है, तो ये देख सकते हो कितना ज़्यादा कॉस्टली है। ये कुछ आया है तो दिखाते हैं, चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, फटाफट खोलते हैं। मम्मी इधर दिखाओ, कीबोर्ड दिखाओ कीबोर्ड। तो गाइस काफी मतलब बहुत बढ़िया लगा मुझे तो। कीबोर्ड आया है और उल्टा, और गाइस मैंने जल्दी जल्दी बाजी में उल्टा खोल दिया हूँ, तो कोई दिक्कत नहीं, हम तो खोल देंगे कैसे भी। तो गाइस फाइनली ये हमारा गेमिंग कीबोर्ड है।